अरे बच्चों ये देखो, हमारे पास ऑलरेडी ये दोनों ट्रैक्टर थे, लेकिन हमने ये दो नए ट्रैक्टर लाए हैं। ये देखो, ये येलो वाला ट्रैक्टर और ये रेड वाला ट्रैक्टर। ये देखो, ये कितना बड़ा ट्रैक्टर है, इसके पहिए भी कितने बड़े बड़े हैं। ये देखो बच्चों, ये दोनों ट्रैक्टर कितने प्यारे हैं। ये हमारा सब गाड़ी का ड्राइवर है और हमने एक एम्बुलेंस भी लाई है। कोई बीमार हो जाए तो फटाफट से हॉस्पिटल ले जाने के लिए ये एम्बुलेंस काम आएगी। ये देखो, हमारे ड्राइवर के पास एक सुपर कार भी है और हमने एक जेसीबी लाया है। चलो वो आपको दिखाता हूँ। अरे जेसीबी यहाँ से कहाँ गया? यहाँ तो जेसीबी की सिर्फ सूंडी है। अरे बच्चों, मेरे को लगता है ये जेसीबी की सूंड बाकी के पार्ट्स कोई भूत लेकर चला गया है जंगल में। चलो तो फटाफट से ड्राइवर को लेकर जंगल में चलते हैं। चलो चलो ड्राइवर, फटाफट जंगल में चलो। हमारा ड्राइवर और गाड़ी जंगल में जा रहे हैं। चलो फटाफट से चलो, जंगल में जाते हैं। चलो, लेकिन ये वाला पार्ट ले चलते हैं। वहाँ जिस भी मिला तो जोड़ने के लिए। चलो फटाफट से। अरे ये क्या, यहाँ पर तो कुछ मिट्टी में दबा हुआ दिख रहा है। ये तो मुझे कोई जेसीबी का पार्ट दिख रहा है। चलो फटाफट से ऊपर से मिट्टी को साफ करते हैं। अरे सही पहचाना, ये तू जेसीबी का पार्ट है। अरे तू जेसीबी यही कहीं होगा। चलो देखते हैं। अरे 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 ये देखो, यहाँ पर रहा जेसीबी। यहाँ पर तो बहुत सारे पेड़ गिरे हुए हैं जेसीबी के पर। ये पक्का ये भूत ने ही किया होगा। ये देखो, कितने सारे नीम के पेड़ यहाँ पड़े हुए हैं। चलो फटाफट से इनको हटाते, अपना जेसीबी ले जाते हैं। ये देखो बच्चों, हमारा जेसीबी मिल गया है। चलो फटाफट से इनके पार्ट लगा देते हैं जेसीबी के। ये देखो, ये दूसरा वाला पार्ट, और हम जो लेकर आए हमारे घर से वो तीसरा वाला पार्ट भी इधर है हमारे पास। चलो तो फटाफट से ज्वाइन कर देते हैं। ये देखो बच्चों, हमारा जेसीबी जंगल में कोई भूत लेकर चला गया था। ये जेसीबी हमें फाइनली मिल गया है। चलो बच्चों, हम इसको बाद में ज्वाइन कर देंगे। पहले कार पे चलते हैं, और कोई फिर से भूत आ गया तो लेकर चला जाएगा। चलो ड्राइवर, फटाफट से चलो।